कभी सोचा है हवा कैसे बिल्डअप होती है और अपनी दिशा कैसे बदलती है? धरती चारों ओर से अलग अलग गैसों से घिरी हुई है और इसी एरिया को वायुमंडल कहते हैं। वायुमंडल धरती की सतह से 320 किलोमीटर की ऊंचाई पर है। बीबीसी की रिपोर्ट के मुताबिक जब वायुमंडल में मौजूद इन गैसों के पार्टिकल्स ग्रेविटेशनल पुल की वजह से इकट्ठे होकर गति पकड़ते हैं तो यहीं से हवा का निर्माण होता है। अब सवाल है कि हवा अपनी दिशा कैसे चेंज करती है। बेसिकली हवा धरती की रोटेशन, ग्रेविटेशनल पुल और सूर्य की सीधी और तिरछी किरणों के प्रेशर की वजह से अपना रुख बदलती है। धरती के रोटेशन के प्रेशर और हीट के कारण भी हवा अपनी दिशा बदलती है। मौसमों के बदलाव का सबसे बड़ा कारण भी हवा ही है। तभी तो मौसम विभाग वाले लगातार हवाओं के प्रेशर पर नजर रखते हैं और मौसम का हाल बताते हैं।